अब वो बेटी जो बिछा देना चाहती है अपने पापा की कदमों पर दुनिया का हर जॉय, देवोश्मिता रॉय।
मंगल करूंगी भूखे शेरों से खेलूंगी मैं मक्खन जैसे हथेले पे चलते अंगारे ले लूंगी मैं हाय गहरे पानी की मछली हो राजा काट काट दरिया में घूमी हूँ मैं तेरी नजरों की लहरों से हार के आज डूबी हूँ मैं जान ले वो जलवा है My God, देवो स्मिता ये सब तुम्हारी वजह से ही हो रहा है ये जो लेवल की सिंगिंग तुम करने लगी हो हम लोग अपने आप को रोक ही नहीं सके और उसमें फिर श्रेया भी जिसने ओरिजिनल गाना इतना ग्रेट गाया वो भी अपने आप को रोक नहीं सकी Oh my God यार क्या तुम गाती हो यार Thank you sir Thank you कमाल यार कमाल To be very honest देवो स्मिता तुम्हें ऐतो भालो गेज हो তোমার গলাটা ভীষণ মিষ্টি ইউ হ্যাভ আ ভেরি সুইট ভয়েস থ্যাংক ইউ আগর তুম মিল জাও সে যাহা শুরুয়াত কি ওহা তো মেরা মতলব আই ওয়াজ মেল্টিং পিঘল গয়া মেরা দিল একদম প্যার মে ইশক মে ইনোসেন্স মে পিঘল গয়া থ্যাংক ইউ পর জেসে ই ও রিদম চালু হুয়া আই হ্যাড নো আইডিয়া কি তুম ইয়ে গানে ওয়ালি উসকে বাদ ক্যা চেঞ্জ অফ টোন এন্ড জো মতলব পুরা আপকা বডি ল্যাঙ্গুয়েজ এন্ড কনফিডেন্স এন্ড ফান এন্ড মতলব অলগ জোশ तो ऑलरेडी इन दोनों गानों में तुमने पूरे दो स्पेक्ट्रम के दो किनारे दिखा दिए कि तुम कितनी वर्सेटाइल हो और नमस्कार खूब भाल लग लो एक टाइम मैं भी थी ऐसे स्टेज पर मेरे भी पापा मम्मी ऑडियंस में बैठ के मुझे हर परफॉर्मेंस में चीयर अप करते थे और वो जर्नी जो रही है ना अकेले की नहीं होती है पूरी फैमिली की होती है जो इच्छा होती है ना कि मेरी बेटी कुछ करेगी उसकी वजह से आज मेरे हर जो कदम पड़ते हैं जीवन में मैं यही सोचती हूँ एम आई मेकिंग माई डैड प्राउड एम आई मेकिंग माई मॉम प्राउड बट शी इज गोना मेक यू प्राउड मतलब ऐसा नाम रोशन कर रही है ऑलरेडी और कहाँ लेके जाएगी आपको आप देखते रहिए बस क्या बात है तो देवो स्मिता के लिए मौसम बदल चुका है ना नहीं नहीं हमरा बांग्लाते करबो एटा यस हो जाए हां हां बोलो देवोष्मिता तुमी आबो हवा बदले दिए छो श्रेया आपने हमारे प्यारे एचआर के साथ भी बहुत सारा काम किया है और हमारे प्यारे विशु सर के साथ भी बहुत सारा काम किया है मैं ये जानना चाहता हूं कि टास्क मास्टर इन दोनों में से कौन है मैं तो नहीं हूं मैं तो हुई नहीं अच्छा ये तो झूठ बोल रहे हैं बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं HR is all about detailing बिल्कुल मतलब मुझे बहुत कुछ सीखने के लिए मिला व्हेन आई वाज ऑन द माइक अभी ही इज मच इन फैक्ट इज द फन एचआर आई एम सीइंग वे वो हाँ, शादी के बाद जब अंदर के दर्द उभरने लगते हैं तो चेहरे पे हंसी दिखानी पड़ती है श्रेया तुम समझ सकती हो मेरे दर्द बोल रहे हैं बैंगन भी खाना पड़ता है ताकि सोनिया खुश रहे और मुझे परेशान और टॉर्चर न करे आई लव यू सोनिया फॉर मोर अपडेट्स Subscribe to our channel. Click the show links and enjoy watching the videos.